महिंद्रा G2 प्लस रियर सीट इसमें यूरिया वाला, इसमें यूरिया प्रॉब्लम आ गया। दूसरा गैरेज से होकर आया तो गाड़ी स्टार्ट है, लेकिन इसमें दिखा रहा है DPR मिरर नो स्टार्ट 5 किलोमीटर। मीटर में लाइट भी नहीं है कोई अभी, तो कुछ देर चलाने पर ही डाउन स्टिक लॉक सेंसर ओपन सर्किट लिखा आ रहा है। तो हम लोग स्कैनर लगा के तो इसका प्रॉब्लम चेक कर लिया। अभी 3 ही फॉल कोड है, गाड़ी स्टार्ट है। और इसका नॉक सेंसर का प्रॉब्लम आ रहा था, तो दूसरा गैरेज शायद दूसरे गैरेज वाले ने सेंसर भी बदल के लगा दिया। तो ये डुप्लीकेट वाला सेंसर है, इसलिए इससे काम नहीं हुआ, काम नहीं बना इससे। हम लोग अभी देखते हैं इसमें असली प्रॉब्लम क्या है। इसकी वजह से अभी हम लोग को रिजर्वेशन करना पड़ेगा। अभी 3 ही कोड है, रिजर्वेशन करने के बाद जो कोड आएगा उसी कोड पे काम करना पड़ेगा। इसे रिजर्वेशन करते हैं तो अभी 57 डिग्री गर्म है, 75 डिग्री होना चाहिए। तो इंजन हीट कर रहा है, उसके बाद दिखा रहा हूँ। अभी हीट करने के लिए बैक पे कितना देर हीट होता है। और नॉक सेंसर का वायरिंग भी हम लोग चेक कर लिया। इसमें 4 वायर है, जो 1 और 4 है, उसमें ग्राउंड और पॉजिटिव आता है। 2 और 3 में कैन हाई और कैन लो आता है। कैन हाई कैन लो ग्राउंड पॉजिटिव सब सही है। उसके बाद भी डाउन स्टिक नॉक सेंसर ओपन सर्किट लिखा आ रहा है, और गाड़ी चलाने के बाद भी कोड आता है। तो कल इसका तो वीडियो बना नहीं पाया अच्छी तरह से, रात में आया था तो दिन में बना रहा हूँ अभी। तो इंजन हीट होने के बाद हर चीज़ रीसेट कर लिया, हर चीज़ रीसेट हो रहा है, पूरा रीसेट कर दिया, रीसेट हो रहा है। अभी देखते हैं रिजर्वेशन करके क्या, रिजर्वेशन करने के बाद कौन सा कोड बनता है। गर्म होने के बाद आगे का वीडियो दिखा रहा हूँ। अभी तरह काटना पड़ेगा, कितना लंबा वीडियो दिखाने पाऊंगा, कितना गर्म हो रहा है। कुछ देर ऐसे चालू करके रख दिया, गाड़ी रेस दे रहा था। अभी इसका कोड आ गया, पहले जो 3 ही कोड था अभी और 1 कोड बन गया। डाउन स्टिक नॉक सेंसर ओपन सर्किट, मतलब इसका नॉक सेंसर ख़राब है, क्योंकि दूसरा नॉक सेंसर लगा के देखा गाड़ी पे, ये भी ख़राब निकला क्योंकि ये डुप्लीकेट था। अभी हम लोग ओरिजिनल वाला बुलाए कि ओरिजिनल वाला लगा के देखते हैं, क्योंकि इसका सेंसर का रेट 25-26 हज़ार रेट है, बहुत रेट है। तो कस्टमर ने डुप्लीकेट लगा दिया। दूसरा गैरेज से आया, दूसरे गैरेज को वहाँ से बोला कि इसका रेट कम है, तो कम सोच के कम लगा दिया, सस्ता वाला। इसी कारण से ऐसा प्रॉब्लम आ गया। इसका नॉक सेंसर प्रॉब्लम है। ऐसे कोड आता है, कोड हिस्ट्री में चला जाता है, क्लियर करने के बाद कुछ देर बाद फिर से आ जाता है। इसी कारण से DPR वगैरह नो स्टार्ट दिखा रहा है। और अगर कोई भी प्रॉब्लम हो, बाकी मोटर्स पे कॉन्टेक्ट कीजिए, कोई प्रॉब्लम हो आपको सॉल्यूशन मिल जाएगा। गैरेज पे तो गाड़ी देखी है, बहुत सारा गाड़ी है, सब लंबा काम लेके है, और हम लोग ज़्यादा से ज़्यादा DPR का प्रॉब्लम करते हैं काम। अभी पूरा ठीक करने के बाद ही वीडियो दिखा रहे हैं। DPR मेरा नो स्टार्ट 40 किलोमीटर लिखा रहा था। अभी इसको कर रहे, इसका रिजर्वेशन करना पड़ेगा। नॉक सेंसर बदल दिया, 24,000 लगा है, ओरिजिनल नया। वेट करके देखते हैं हमारा प्रॉब्लम सॉल्व होता है कि नहीं। गाड़ी चलाने से भी कोड चला जाता है, तो रिजर्वेशन करने से भी चला जाता है। कॉल सॉल्व हो गया, रिजर्वेशन भी करना नहीं पड़ा, उससे पहले ही सॉल्व हो गया। रिजर्वेशन चालू नहीं किया उसके पहले कोड अपना सॉल्व हो गया, गाड़ी पूरा ओके है, ऑर्डर सॉल्व हो गया। और डुप्लीकेट चीज़ लगाने से ऐसे प्रॉब्लम आता है, सॉल्व नहीं होता है। इसलिए गाड़ी पे हर चीज़ ओरिजिनल ही लगाना चाहिए। बालाजी मोटर्स पे हमारे कोई भी प्रॉब्लम हो,
आपका सोल्यूशन मिल जाएगा, आपको सॉल्व करके देंगे पूरे छत्तीसगढ़ में। और हमारे चैनल पर पहली बार विजिट किया तो लाइक कमेंट सब्सक्राइब कीजिए और हमें सपोर्ट कीजिएगा, नए नए प्रॉब्लम का वीडियो बना सकें।